तो कॉस्मिक बाइट GK16 फायरफ्लाई, पिछले साल मैं इसका वीडियो बनाया था इस चैनल पे और शायद वो वीडियो मतलब वन ऑफ द मोस्ट वॉच्ड वीडियो है इस चैनल का, विथ 10,600 व्यूज एंड 500 लाइक्स एंड सब्सक्राइबर भी हमारा 281। कर दो यार, क्या जाता है। एनीवे तो इस वीडियो में मैं रिकमेंड किया था इस कीबोर्ड को बिकॉज कंपेयर टू एंटी स्पोर्ट्स MK1000 प्राइस भी लगभग समान, बट इसका क्वालिटी ज़्यादा अच्छा लगा था मुझे, ठीक है। और बिल्ड क्वालिटी अगर देखा जाए तो अच्छा था भी, बट आफ्टर 3 months ऑफ माई परचेस मुझे कुछ प्रॉब्लम्स आने लगी कीबोर्ड में, तो मैं तभी बनाना चाहता था वीडियो, बट मैं सोचा कि चलो थोड़ा बहुत देख लेते, प्रॉब्लम उतना मेजर नहीं था और मैं बेसिकली वारंटी क्लेम करना चाहता था इसका, तो इसीलिए अभी मैं इसका वीडियो बना रहा हूँ बिकॉज रिसेंटली मैं इसका वारंटी क्लेम किया हूँ और मैं इसको परचेस किया था 31 जुलाई को, तो लगभग 10 महीना हो चुका है मुझे इसको एक्सपीरियंस करते हुए। और रिसेंटली मैं इसको दिया था रिपेयर करने और प्रॉब्लम इतना ज़्यादा अनोइंग हो गया था कि मुझे एक नया कीबोर्ड ही खरीदना पड़ा, जो कि तुम लोग इधर देख सकते हो, तो इसका रिव्यू भी लाएंगे फ्यूचर में, तो अभी इसको साइड में रखेंगे, अभी इसके बारे में कोई बात नहीं, अभी ओनली GK16 फायरफ्लाई। तो मैं तुम लोगों के साथ पूरा थ्रेड ही शेयर कर रहा हूँ, मेरा क्या क्या बात हुई कॉस्मिक बाइट के सपोर्ट से, तो मैं तो कहूँगा पूरी एक्सपीरियंस के बाद उनका सपोर्ट अच्छा है लिटरली। तो जैसा कि देख सकते हो मैं इस रिपोर्ट को 7 महीना पहले ओपन किया था और टाइटल में ही दिया था कि 3 months ओल्ड GK16 हैविंग मल्टीपल इश्यूज। तो क्या क्या था मैं तुम लोगों को बता देता हूँ। पहला है जो जे की का RGB था, जैसे कि देख सकते हो वीडियो में मैं उनको वीडियो भी सेंड किया था। पहला जो है जे की का RGB जो है काम नहीं कर रहा था, जो कि लिटरली अगर कहूँ तो फ्रैंकली अगर कहूँ तो मुझे कोई मैटर नहीं करता, बिकॉज वैसे भी मैं वो रैंडम वाला इफेक्ट रखता था जिससे कि इल्यूमिनेशन हो, अंधेरे में काम करने में तकलीफ ना हो, बट उतने कुछ मतलब दिखने भी ना लगे कि मतलब RGB काम नहीं कर रहा है या फिर वैसा। RGB का ओनली ब्लू जो लाइट है वो काम नहीं कर रहा था कर रहा था। बेसिकली जो होती है कि LED में RGB में 3 कलर्स होती है, रेड ग्रीन एंड ब्लू, तो तीनों अलग अलग एमिट होता है लाइट, उसके अंदर से बस ब्लू का जो पार्ट है वो काम नहीं कर रहा था। तो इसको बहुत ही माइनर प्रॉब्लम कहूँगा मैं, 2 ये नहीं होना चाहिए बट तभी भी ये मतलब मैनेजेबल था। बाकी जो मतलब मेजर इशू हो रही थी मुझे इसको छोड़ के, वो है मल्टीपल कीज जो है, 3-4 कीज़ ऐसे जिसको मैं ज़्यादा यूज़ करूँगा तो नहीं बोलूँगा, मतलब नॉर्मली कीज़ के अंदर से नंबर कीज़ भी कुछ काम नहीं कर रहा था, रजिस्टर नहीं हो रहा था, मतलब बहुत दिक्कत से रजिस्टर करना पड़ रहा था मार मार के, ठीक है। तो ये कंसर्न था मेरे अंदर, इसलिए मैं ये टिकट रेस किया था कि शायद ये लोग मुझे कुछ रिप्लेसमेंट या फिर ऐसा कुछ दे। तो इनसे जो मुझे मेरा बात हुई, बहुत सारे पिक्चर्स भेजने बोले, ठीक है। तो जैसे कि देख सकते हो मैं भेजा भी सब कुछ, उसके बाद इन्होंने कहा कि होल प्रोसेस वुड टेक अराउंड 10 days। तो तब मेरे पास कसम से कोई कीबोर्ड नहीं था इसके अलावा, ठीक है। और एक था जो कि बहुत बेकार था, जो कि ये वाला है जो देख सकते हो, इसका कुछ भी सही से एकदम गजब कीबोर्ड है, ठीक है। इसके एंटर भी देखो, लल्लू जैसा एंटर है, ठीक है। तो इसके कारण से मेरे पास यही था कीबोर्ड और मैं इसको इसीलिए भेजना नहीं चाहता। 8 से 10 दिन मतलब ह्यूज इम्पैक्ट है, तो उसके कारण से मैं तब भेजा नहीं कीबोर्ड को और रुक गया इंस्टेड कि देखते और कितना वर्स हो सकता है सिचुएशन, और उसके हिसाब से मैं वीडियो बनाऊंगा, ये सोचा था मैं तभी से 7 महीना पहले से। और प्रॉब्लम के बावजूद मैं इसको यूज़ करते गया, 2-4 बार मैं क्लीन भी किया उसको खोल खाल के, ठीक है। मतलब उतने एकदम अंदर से तो नहीं खोला, बट कीज़ वगैरह रिमूव करके वैक्यूम से इसको पोछा धोया, स्टेबिलाइजर्स जो है लुब्रिकेट किया इनकी, ठीक है। तो ये सब मैं किया था बीच में 2-3 बार, और रादर 2 बार कहूँगा मैं। स्टैप्स को ल्यूब किया था 1 बार, और बाकी कीज़ वगैरह खोल खाल के 2-3 बार ऐसे पोछा था। लेकिन प्रॉब्लम जो है इनका कहना यही था कि मतलब कभी कभी ऐसा होता है कि धूल वूल घुस जाता है स्विचेस में और इसीलिए वो मेल फंक्शन करता है, जो कि मेक सेंस।
मैकेनिकल स्विच है, दो कॉन्टैक्ट टच करने पर वो मतलब कॉन्टैक्ट मेक करता है, तो अगर धूल वूल कुछ घुस गया उसके अंदर तो ऐसा हो ही सकता है कि कॉन्टैक्ट्स मिस हो। तो ये होना नहीं चाहिए, वह तभी भी हो सकता है। तो इसीलिए मैं तब उसको भेजा नहीं और वेट किया। और अभी कुछ 1 महीना पहले ये प्रॉब्लम जो है मतलब मेरा सर फाड़ दे रहा था, लिटरली कहूँ तो। इस बार मैं उनको जो वीडियो भेजा था, इनका प्रोसेस एक ही है, तुमको एक अपना प्रॉब्लम का वीडियो बना के भेजना पड़ेगा। तो जैसे कि देख सकते हो ये एग्जैक्ट सेम मैं उनको भेजा था वीडियो, और मैं अपना भंगार बाबा कीबोर्ड से टाइप करके और कॉस्मिक बाइट ये वाला कीबोर्ड से टाइप करके उनको कंपैरिजन भेजा था कि क्या प्रॉब्लम मुझे हो रही है एक्चुअली। मल्टीपल कीज काम नहीं करता है, तुम बार बार दबाओगे तब भी काम नहीं करेगा, धराधर मारोगे तब काम करेगा, लिटरली नाखून दर्द हो जाता है कभी कभी मारते मारते। तो ये सब उनको भेजने के बाद उन्होंने कहा कि भेजो इसको तुम, वो लोग खुद ही पिकअप अरेंज कराएंगे एंड एवरीथिंग। और मैं इसको पैक करके भेजा, उसके बाद लगभग 10 दिन के बाद ये वापस आया। और बेसिकली उन्होंने भी ये वीडियो शूट करके मुझे पहले भेजा ड्रॉप बॉक्स में कि देखो ये तुम्हारा कीबोर्ड है, रिप्लेस कर दिया है हम लोग, और सभी एक एक इंडिविजुअल कीज को टेस्ट करके भी दिखाया उस वीडियो में। तो ओवरऑल एक्सपीरियंस कैसा था, मैं कहूँगा डिसेंट रहा है वारंटी एक्सपीरियंस के मामले में। बट सभी के पास ये मतलब एक बैकअप कीबोर्ड नहीं होता है, जिसलिए दिक्कत होता है। मतलब अगर तुम्हारे पास बैकअप कीबोर्ड है तो तुम भेज सकते हो। वारंटी क्लेमिंग एक्सपीरियंस मैं बोलूँगा बहुत ही स्मूथ था, उतना कुछ हैसल नहीं लगा मुझे। वो लोग खुद ही पिकअप अरेंज कराए, खुद ही मतलब सब कुछ किया, मुझे बस रिप्लाई करना था टिकट में और इन्फॉर्मेशंस प्रोवाइड करना था उनको। तो ओवरऑल वारंटी एक्सपीरियंस अच्छा था। बट कीबोर्ड के मामले में क्या एक्सपीरियंस अच्छा रहा है, आई डाउट इट नाउ, बिकॉज 3 महीने के मतलब 3 महीने से ही बोल सकता हूँ मैं प्रॉब्लम झेल रहा हूँ हर रोज़। धीरे धीरे वो वर्सन होते होते गया, और लास्ट में जब मैं मुझसे रहा नहीं गया तब मैं उसको भेजा। वैसे भी देखा 12 महीना होने वाला है, 1 साल का वारंटी तो करा दो भैया पहले। तो टेक्निकली जो लगता है इनका स्विचेस जो ये लोग यूज़ करते हैं ओटेमू ब्लू स्विचेस। अगर रेड में जाओ तो ओटेमू रेड स्विचेस, मुझे नहीं पता रेड स्विचेस का क्या मामला है। बट फॉर ब्लू स्विच मैं कह सकता हूँ कि शायद इस स्विच का इशू ही है। RGB को छोड़ के, RGB वैसे भी नहीं होना चाहिए था, क्यों हुआ मुझे नहीं पता, किसी में भी नहीं हुआ, बस वो एक ही J की में हुआ था बस। और जैसे कि मैं तुम लोग को बोला रैंडम की मैं लाइट इफेक्ट जला के रखता हूँ, ऐसा भी नहीं है कि J की का ब्लू में ज़्यादा जला दिया, तो ऐसा भी नहीं है। शायद उसका कुछ पहले से ही मैन्युफैक्चरिंग कुछ डिफेक्ट था, ऐसा हो सकता है LED के बारे में। लेकिन जो कीज़ का मामला है मैं रियली मुझे नहीं पता। ये मतलब ब्लू स्विचेस के मामले में अगर जाओगे तुम लोग तो बी केयरफुल, क्योंकि ये हो सकता है। और जैसे कि अभी मैं ये नया बिल्कुल ये लोग कीबोर्ड भेजे, तो अभी मैं इसके टाइपिंग जो कर रहा हूँ मैं, वो मुझे एक डिफरेंस मिल रहा है जो मेरा पुराना वाला GK16 था उससे। ये और भी मतलब अभी जो पहले होता है ब्लू स्विचेस ओटेमू की, मुझे जो लगा इस कीबोर्ड को यूज़ करके वो है पहले तुमको बहुत ही टैक्टाइल क्लिकी वगैरह फील मिलेगा। बट धीरे धीरे तुम जैसे जैसे उसको यूज़ करते जाओगे उसकी क्लिकीनेस चली जाती है, ठीक है, क्लिकीनेस कम हो जाती है। और शायद कुछ वारंटियर भी होता है, जो कि नॉर्मल है, मैकेनिकल कीबोर्ड्स में वारंटियर होगा ही, लेकिन तभी भी कॉन्टैक्ट नहीं पाना ये तो थोड़ी ज़्यादा ही वारंटियर होगी। जो एनीवे तो जैसे कि तुम लोग जान सकते हो ये कीबोर्ड हॉट स्वैपेबल नहीं है, तो तुम चाहो भी तो उसकी स्विचेस वगैरह बदल नहीं सकते। तो अगेन आई विल सजेस्ट यू, अगर ब्लू स्विच के मामले में तुम जाना चाहते हो GK16 में, तो बी केयरफुल, क्योंकि जो मेरे साथ हुआ है, मुझे नहीं पता बाकी बंदों का क्या एक्सपीरियंस है इसके ब्लू स्विच के साथ, लेकिन
मतलब मैं इसको रिकमेंड करने से डर रहा हूँ अभी किसी को, ठीक है। मेरा 2-3 दोस्त भी रिसेंटली मुझे पूछ रहे थे कि क्या कीबोर्ड लूँ नहीं लूँ, तो मैं बोला कि GK16 की तरफ मत जाओ। मैं तो ये बोला कोई भी बजट कीबोर्ड्स के और मत जाओ, अगर थोड़ा चाहिए तो थोड़ा बहुत बजट इंक्रीज कर लो, कुछ मैकीज वगैरह साइट से कुछ अच्छा कीबोर्ड लो, जैसे कि SK GK सीरीज़ की कुछ कीबोर्ड बहुत अच्छी है, GK68, GK75, GK62, GK84 एक्सेट्रा। मेरा वाला जो मैं ये नया वाला ये लिया हूँ, ये SK84S है, इसके अंदर गैटरॉन ऑप्टिकल स्विचेस यूज़ होती हैं। तो ये सब का क्या प्लस पॉइंट है, अगर एक स्विच खराब भी हो गया, जो कि होगा नहीं, गैटरन स्विचेस अच्छी है बहुत कंपेयर टू ओटेमो स्विचेस, मतलब बहुत जगह में गैटरन स्विचेस यूज़ होती है। तो इसका क्या एक खास बात है, अगर एक स्विच खराब भी हुआ तो ये हॉट स्वैपेबल होती है, ठीक है। तो मैकेनिकल कीबोर्ड में कभी भी जाओगे तो मैं तो कहूँगा हॉट स्वैपेबल की तरफ ही जाओ, बिकॉज ये मेरा मानो ये स्विच खराब हो गया तो मैं इसको ऐसे ही जस्ट स्वैप कर सकता हूँ, कुछ नया स्विच लेके मैं लगा सकता हूँ इसमें। तो ये होती है सुविधा हॉट स्वैपेबल्स कीबोर्ड्स की। और मैं तो कहूँगा अगर मैकेनिकल में जाना है तो इतने चीप ऑप्शन में नहीं जाओ, क्योंकि एक साल भी अगर नहीं चलेगा तो क्या फ़ायदा भाई। अगर जाना ही है तुमको तो हॉट स्वैपेबल ऑप्शंस के साथ जाओ, अगर ख़राब भी हो जाए, ज़्यादातर जो होता है मैकेनिकल कीबोर्ड्स के मामले में वो स्विच ही ख़राब होता है, और अगर हॉट स्वैप होगा तो कोई दिक्कत वाली बात ही नहीं है, तुम स्विचेस खरीद के एक्सचेंज कर सकते हो, कोई भी दिक्कत वाली सीन नहीं है। तो इस वाले कीबोर्ड का रिव्यू बहुत जल्द आएगा, और मैं इसके साथ कुछ टूल्स वगैरह भी ख़रीदा, जैसे देख सकते हो, क्योंकि मुझे ये मॉड करना था, बट 1 साल के वारंटी के साथ आया, और मैं इसको अगर मॉड करने जाऊँ तो वारंटी वॉइड हो जाएगा, तो इसलिए मैं इसको शायद 6-7 महीना यूज़ करूँगा, फिर इसका एकदम ढांसू मॉडिंग वीडियो बनाऊँगा, बिल्कुल एकदम फुल मॉडिंग होगी इसकी। और अभी उतना खास साउंडिंग नहीं है, ASMR दे दूंगा एट द एंड, GK16 का भी और इसका भी, हालांकि पता है GK16 का कैसा है तुम लोग को तभी भी एनीवे, और इसको एक बेटर साउंडिंग कीबोर्ड बनाएंगे हम लोग। लेकिन आज के लिए चलो यहीं पर चलते हैं। सॉरी फॉर मेकिंग लॉ, मतलब इतने दिन बाद वीडियो बनाया, कुछ और वीडियो है जो पाइपलाइन पे है, आती रहेगी समय अनुसार, समय नहीं मिलता यार। एनीवे आज के लिए इतना ही, गुड बाय सभी को, पीस आउट। मज़ा ही अलग है भाई इसमें टाइप करने का। तभी भी जहाँ मतलब तभी भी नहीं होना चाहिए, बट तभी भी I don't know how to speak.